वो कहें तो चांद भी बिंदी सा है, वो कहें तो चांद भी बिंदी सा है, इस शहर में उर्दू का पहनावा हिंदी सा है। और आज सुबह बनारस आने के बाद सोचा कि कुछ मतलब हो सकता है मैं बनारस पे कुछ लिख जाऊं शायद, तो कोशिश की है, देखते हैं, क्योंकि इतने बड़े शहर को अपनी कलम में पिरोना मुश्किल है। कहाँ गया? मरते को जिला दे ये ऐसा पारस है, मरते को जिला दे ये ऐसा पारस है, जहाँ शंख नाद और साज है वही बनारस है। यहाँ कलम कागज और ढेरों अल्फाज हैं, ये इश्किया शहर है, सब जाबाज हैं। कोई खासियत है यहाँ, कोई मेरा खास है, कोई खासियत है यहाँ, कई मेरे खास हैं। लोभान है, धूप है यहाँ, ईश्वर से ज्यादा खुद की तलाश है। और जो मरा यहाँ वो तर गया, जो मरा यहाँ वो तर गया, ये शहर नहीं एहसास है। शहर की रोशनी मुझे रास नहीं आती है, शहर की रोशनी मुझे रास नहीं आती है, उसकी खुशबू भी मेरे पास नहीं आती है। मुझसा ना रहने दिया जिसने, मुझको मुझसा ना रहने दिया जिसने, उसकी याद नहीं आती है। और मेरी एक पसंदीदा कविता है मेरी किताब से, अब के मिलो तो मेरे माथे को चूम कर मुझे गले से लगा लेना, अब के मिलो तो मेरे माथे को चूम कर मुझे गले से लगा लेना, कुछ इश्किया धब्बे हैं तुम्हारे नाम के मेरे दामन में, उन्हें अपनी सफेद कुर्ती में सजा लेना, और फिर मेरे हाथों को पकड़ कर ले चलना मुझे किसी अजनबी दुनिया में, एक ऐसी दुनिया जहाँ कयामत की चीख से शुरुआत होती हो खुशी की, जहाँ मस्तिष्क के कानों में सिर्फ इश्क की बोली गूंजती हो, जहाँ मौत भी तकिया लगाए आराम का गाना गाती हो, और दिल सिर्फ प्रेमियों के मिलने पर धड़कता हो। ये ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ रातों में रोशनी का अवकाश होता हो और दिन में जश्न मनाए जाते हों, जहाँ विरह का दुख और मिलन का आनंद शाम सा होके दिन और रात दोनों को मिला देता हो, जहाँ परंपरा को त्याग दिया जाता हो और इश्क को दहलीज में कैद ना किया जाता हो, और एक बहुत बड़ा दिल का काबा होना चाहिए वहाँ पर, ताकि प्रेम पर सजदे की कोई अजान उठे और हर पाबंदी से मुक्ति के रास्ते खुल जाएं। सुनो, अब के मिलो तो मेरे माथे को चूम कर मुझे गले से लगा लेना, कुछ इश्किया धब्बे हैं तुम्हारे नाम के मेरे दामन में, उन्हें अपनी कुर्ती में सजा लेना। तुम इमरोज हो जाओ तो मैं अमृता कहलाऊं, तुम लैला लिखो तो मैं अल्लाह सा नूर पाऊं, हीर रांझे के किस्से गढ़ूं तो इश्किया कहलाऊं, मैं रोमियो जूलियट की जोड़ी की मिसालें कहूं तो अंग्रेजी में लव स्टोरी लिख जाऊं, मैं साहिबा सी श्रृंगार करूं तो तुम में जाबाज मिर्जा पाऊं, मैं रेगिस्तान की रेत पर तुम्हारा नाम लिखूं तो ढोला मारू सी प्रेम प्यास अपने भीतर जगा पाऊं, मैं तुम्हारे अंदर बाजी राव सा प्रेम देखना चाहती हूँ अपने लिए, मैं चाहती हूँ इश्क करना जात पात से परे और मस्तानी सी झूम के नाचना चाहती हूँ, मैं लकीरें बना कर मिटाना चाहती हूँ, मैं हर दीवार पर हम दोनों का प्रेम लिखना चाहती हूँ, मैं बिछड़ कर फिर तुमसे मिलना चाहती हूँ, सुनो, मैं जिंदगी में हर प्रेम मलंग के किस्से अपने हिस्से रखना चाहती हूँ, मैं मस्त मौला होकर तेरे जैसे कुम्हार की कच्ची मिट्टी बनना चाहती हूँ, मैं शुरू से अंत तक सिर्फ और सिर्फ तुमसे प्रेम करना चाहती हूँ।
मैं नहीं जानती चांद कहाँ गाफिल है आजकल, मैं नहीं जानती कहाँ गाफिल है आजकल, मैंने उसे देखने के बाद आसमान ही नहीं देखा। मेरे मातम पर रोने की अब तुमको जरूरत नहीं है, मेरे मातम पर रोने की अब तुमको जरूरत नहीं है, लौट कर ना आना अब मुझ में हिम्मत नहीं है। जरूरी थे कभी तुम, अब तुम्हारी जरूरत नहीं है, मेरी टूटी मुकद्दर की कोई मरम्मत नहीं है, और इश्क में आशिकों को मिलती है दोजख जैसी सजा, इश्क में आशिकों को मिलती है दोजख जैसी सजा, इश्क इश्क के बाजार में जन्नत नहीं है। दिली ख्वाहिश थी कि उस ठंडक में धस जाऊं जिससे बदन को गर्मी की राहत मिले, दिली ख्वाहिश थी कि उस ठंडक में धस जाऊं जिससे बदन को गर्मी की राहत मिले, तालाब के पानी सा वो अंदर से गर्म और बाहर से ठंडा था। तेरी याद में कभी कभी सिगरेट सुलगा लिया करती हूँ, तेरी याद में कभी कभी सिगरेट सुलगा लिया करती हूँ, मुद्दतों से नहीं मिली हूँ तुझसे फिर भी तेरा किरदार निभा लिया करती हूँ। मेरी तपिश भरी दास्तां मेरे भीतर छिपी है, मेरी तपिश भरी दास्तां मेरे भीतर छिपी है, ठंडी जिल्द से ना आंको मेरी कहानी के पन्नों को। और इश्क किसी भाषा का मोहताज नहीं है, मोहताज नहीं है, वो और मैं आंखों आंखों में बातें किया करते हैं। नई नस्ल ने अब लिखना शुरू किया है, नई नस्ल ने अब लिखना शुरू किया है, ए मोहब्बत तूने ये क्या किया है। नई नस्ल ने अब लिखना शुरू किया है, ए मोहब्बत तूने ये क्या किया है, दिल पर जख्म रूह को भी जला दिया है, दिल पर जख्म रूह को भी जला दिया है, ए मोहब्बत तूने ये क्या किया है। दिल में एक सुराख कर गए वो, दिल में एक सुराख कर गए वो, ख्वाबों को हकीकत, हकीकत को ख्वाब कर गए वो। काली रातों का कहाँ था कोई ठिकाना, काली रातों का कहाँ था कोई ठिकाना, हर जुगनू को चराग कर गए वो। और चुप्पी के रोजे पर शब्दों का कहर बरपा गए हैं, चुप्पी के रोजों पर शब्दों का कहर बरपा गए हैं, ठंडे महताब को जलता आफ्ताब कर गए वो। रंग से भरी थी जो नींदों की प्यालियां, रंग से भरी थी जो नींदों की प्यालियां, उन्हें बेरंगी से खाक कर गए वो, दिल में एक सुराख कर गए वो, ख्वाबों को हकीकत, हकीकत को खाब कर गए वो। तेरी मौजूदगी का एक ही एहसास बाकी है, तेरी मौजूदगी का एक ही एहसास बाकी है, धड़कते दिल में अब छोटा सा सुराग बाकी है। कभी किस्से कभी कहानी लिखती हूँ, कभी किस्से कभी कहानी लिखती हूँ, मैं अफसानों के नाम पर बहाने लिखती हूँ, बिन मैं के मैं खाने लिखती हूँ, उसकी एक झलक पर सारे जमाने लिखती हूँ। कभी किस्से कभी कहानी लिखती हूँ, मैं अफसानों के नाम पर बहाने लिखती हूँ। और होते हैं इस दुनिया में लाख हीरो रांझे, तुम मेरे लिए मांझी बन कर आना। होते हैं इस दुनिया में लाख हीरो रांझे, तुम मेरे लिए मांझी बन कर आना, लोग दिल तोड़ देते हैं इज्जत के खातिर, तुम मेरे लिए पहाड़ तोड़ कर इस पार आना। लोग दिल तोड़ देते हैं इज्जत के खातिर, तुम मेरे लिए पहाड़ तोड़ कर इस पार आना, और जरूरत नहीं है इजहार इश्क करने की,
जरूरत नहीं है इजहार इश्क करने की, तुम मुझसे पहले अपने घर की जिम्मेदारियां निभाना। होते हैं इस दुनिया में लाख हीरो रांझे, तुम मेरे लिए मांझी बनकर आना। तो अंत में हमारे आयोजक प्यारे करण साहब के लिए एक शेर अभी अभी लिखा था कि एक हसीना से टकरा कर आशिक बन गया है, एक हसीना से टकरा कर आशिक बन गया है, बनारस शहर का एक लड़का साहिर बन गया है। आप सभी का ढेर सारा शुक्रिया, ढेर सारा प्रेम।